हेलो फ्रेंड्स, ये देखो मेरी चिड़िया। इसका नाम है चुन्नू। तो कितनी प्यारी है। 6-7 साल हो गए हैं इसको और मज़े में है ये देखो। ये शायद फ़ोन के पास आना चाह रही है। चुन्नू, इसका नाम चुन्नू है। हमारी चुन्नू पहले थी हमारे पास काफ़ी सारी चिड़िया। कुछ उड़ गई, कुछ मर गई बेचारी। तोते भी थे। तो अब मैं नहीं पालूंगी। बस ये लास्ट दुख होता है जब चली जाती है या मर जाती है। मेरी चुन्नू को शेयर, लाइक, कमेंट करना फ्रेंड्स।